डर लग रहा है, मैं नहीं आऊंगी इसमें अगली बार। गाइस कुछ भी तो नहीं है यार, देखो बस थोड़ा ऊपर जाता है और थोड़ा नीचे। अरे अभी भी रो रही है। भाई रोक दे, भाई रोक दे, भाई रोक दे। भाई 500 ले ले, लेकिन चलने दे 50 राउंड और। भाई पिछली वीडियो का बदला मत ले तू मेरे से। देखिए कितना छोटा है, ये नहीं डर रहा, तू डर रही है बस। एक मिनट, ये आया कहाँ से? भाई सब्सक्राइबर्स है, कहीं से भी आ सकते हैं। वाह यार, क्या फैन फॉलोइंग है यार। भाई यार इसको डर लग रहा है, एक काम कर ये झूला रुकवा दे, सच में इसको डर लग रहा है। हाँ यार मैं डर गई। अब एक काम करते हैं, यहाँ से चलते हैं, फ्लैट का सामान ले लेते हैं। हाँ, चल ठीक है, देख लेते हैं फिर। हश, रुक गया। चलो अब चलते। थैंक यू भैया रोकने के लिए। ठीक है चल। हाँ डरपोक सी। हाँ भाई बाय।